फ्रेंड्स, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज का टॉपिक है रिंगटोन को किस प्रकार से चेंज करते हो वो बताएंगे। फ्रेंड्स मेरे पास माइक्रोमैक्स का फ़ोन है। ये शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग का ओपन करना है एंड इसके बाद आपको साउंड पे क्लिक कर देना है। तब आपको यहाँ दिखता है फ़ोन रिंगटोन, आप उस पर क्लिक कर देंगे। कॉल के लिए रिंगटोन चेंज किया जाता है। अभी तो ये वाला सेट है। अगर आपको इनमें से कोई पसंद नहीं आता तो फ्रेंड्स ऐड रिंगटोन पे क्लिक करके यहाँ से आप अपनी रिकॉर्डिंग फाइल में इसको डाउनलोड करके आप म्यूज़िक कुछ ही आप सेट कर सकते हैं यहाँ से। एंड इसके बाद इसे बैक करेंगे। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, पर यहाँ से आपको जो पसंद आता है वो आप सेट कर सकते हैं। नाम पे कोई साउंड नहीं होता, यहाँ से बजना शुरू होता है। जैसे ही मुझे पसंद है एंड ओके पे क्लिक कर देंगे और आपका देख सकते प्ले वाला सेट हो चुका है। एंड फिर से क्लिक करते हैं, फिर अगर चेंज करने जैसे जैसे मुझे पसंद है एंड ओके पे क्लिक करते हैं, फिर से चेंज हो चुका है। देख सकते हैं इसी तरीके से आप अपने फ़ोन में रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर। फ्रेंड्स तब तक ही नमस्कार।